दोस्तों आज अपने पास है सैमसंग का A14 5G मोबाइल जिसका ग्लास टूटा हुआ है, डिस्प्ले ओके है। तो चलो इसका ग्लास चेंज करते हैं। सबसे पहले ओपनर लेकर इसके बैक ढक्कन को हटाते हैं और इसे सिम ट्रे को अलग करते हैं। सिम ट्रे हटाने के बाद पूरा फ़ोन ओपन करेंगे और इसके सारे पेज हटा देंगे, ऊपर से नीचे तक के दोनों पेज हटाने के बाद इसके मदरबोर्ड से बाहर निकालेंगे और इसको हीटिंग करने के सेपरेटर पे रख देंगे और इसके डिस्प्ले को आराम से बाहर निकाल लेंगे। इसे पत्ते वगैरह सब आराम से लगा देंगे और इस फोन में वापस फिर से पैक कर देंगे और इसके फिंगरप्रिंट का पत्ता लगाने के बाद पैक कर देंगे इसको। तो ये देखो अपना ग्लास चेंज हो चुका है। अब ऐसे हमारी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।